दोस्तों इन अंडों को फोड़ना होता है। तो दोस्तों सबसे पहले ये लड़का फोड़ता है, तो दोस्तों इसको 10 रुपये मिलते हैं। तभी दोस्तों ये लड़की ट्राई करती है, लेकिन इसके ऊपर क्रीम लगाई जाती है। तभी दोस्तों ये लड़का भी ट्राई करता है और इसके साथ भी ऐसा ही होता है। तभी दोस्तों ये बुड्ढी ट्राई करती है, तो दोस्तों इसको 1 रुपया मिलता है। तभी दोस्तों ये बुड्ढा ट्राई करता है, इसके मुंह पर भी क्रीम लगाई जाती है। तभी दोस्तों ये छोटा बच्चा दोबारा ट्राई करता है, तो इसको 1 रुपया मिलता है। तभी दोस्तों ये लड़की ट्राई करती है, तो इसको भी 1 रुपया मिलता है। तो दोस्तों ये लड़का ट्राई करता है, इसको भी 1 रुपया मिलता है। तो दोस्तों ये बुड्ढी ट्राई करती है, तो दोस्तों ये 10,000 रुपये जीत जाती है।